أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، جمعرات کی رات میں چلنے والا درس قرآن کا یہ سلسلہ آج ایک ہنگامی ضرورت کی وجہ سے اور جمعرات کے دن ایک سفر کی وجہ سے پیر کے دن کیا جا رہا ہے، جیسا کہ گزشتہ درس میں اس کا اعلان کیا جا چکا تھا. آج کے درس میں جو سورت ہے قرآن کریم کی، سیکنڈ لاسٹ سورت سورہ فلق، اس کے بعد جو سورت ہوتی ہے سورہ ناس، قل اعوذ برب الناس کے نام سے ہم جانتے ہیں. ان دونوں سورتوں کا کمبائنڈ ایک نام ہے، وہ ہے معوذتین، یعنی پروٹیکشن اور حفاظت حاصل کرنے والی دو چیزیں. ان دونوں سورتوں میں کچھ ہماری زندگی کے اعتبار سے کچھ پیغام بھی دیے گئے ہیں اور حفاظت کا زبردست نسخہ بھی دیا گیا ہے. ان سورتوں کے نازل ہونے کا بیک گراؤنڈ اور شان نزول کیا ہے، کن حالات میں یہ سورت نازل ہوئی، سب سے پہلے ہم اس کو سمجھیں گے. مدینہ منورہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدینہ میں ہجرت کرنے سے پہلے، جبکہ اس کا نام یثرب تھا، اس وقت اس مدینہ پر سیاسی اعتبار سے بھی اور معاشی اعتبار سے، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پولیٹیکلی بھی اور اکانومیکلی بھی، اس پر قبضہ یہودیوں کا تھا اور مذہبی اعتبار سے بھی قبضہ انہی کا تھا، اس لیے کہ مین جو پاپولیشن وہاں کا تھا مدینہ کا، دو مین کمیونٹی وہاں رہتی تھی، ایک یہودی تھے جن کے تین بڑے بڑے قبیلے تھے اور دوسرے عرب تھے جن کے دو بڑے بڑے قبیلے تھے. عرب قوم بت پرست تھی اور یہ یہودی، ان کے پاس آسمانی مذہب سیدنا حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور سیدنا حضرت داؤد علیہ السلام کے ذریعے سے، تورات اور زبور کے ذریعے سے نازل کیا گیا ایک مذہب تھا ان کے پاس، اور ایجوکیشن کہہ سکتے ہیں جس کو ہم، تعلیم اور سیکھنا سکھانا اور مدرسہ، یہ سب ان کے پاس تھا یہودیوں کے پاس. عرب کی جو قوم تھی وہ قوم، ان کی کمائی کا ذریعہ زیادہ تر کھیتی تھا، کھجوروں کے باغات تھے، کچھ انگور کے باغات تھے، اس کے ذریعے سے وہ اپنا گزران چلاتے تھے. اور یہودیوں کا کیا تھا، یہودی پولیٹیکلی بھی یعنی سیاسی اعتبار سے غالب اس طرح سے تھے کہ وہ آپس میں ان دو قبیلوں کو لڑایا کرتے تھے. عرب کے جو دو قبیلے تھے، اوس اور خزرج نام تھا ان کا، دو قبیلے تھے تو کمیونٹی کے اعتبار سے دونوں کو لڑاتے رہتے تھے، جیسا آج یہودیوں کا آج بھی یہی کام ہے کہ پوری دنیا کے لوگوں کو کمیونٹی کے اعتبار سے، مذہب کے اعتبار سے، علاقے کے اعتبار سے، لینگویج کے اعتبار سے وہ لڑاتے رہتے ہیں کہ تمہاری دوسری لینگویج کا آدمی ہے، یعنی تم سے الگ ہے، وہ تمہارے خلاف سازشیں کر رہا ہے، اس کو جا کر ایسا کان بھمبھیرنا اور اس طرف جہاں اس کے کان میں ایسی باتیں کہنا، پھر دونوں کو لڑانا، اور لڑانے کے لیے دونوں کو ہتھیار بھی خود ہی پرووائڈ کرنا، اور لڑائی کے بعد پھر دونوں میں صلح کرانا اور فیصلے کرانے کے لیے بھی خود ہی آنا. اس طرح سے وہ اپنا قبضہ اس وقت بھی جمائے ہوئے تھے اور آج بھی جمائے ہوئے ہیں. آج بھی اب دیکھ لیجیے، عرب کے بہت سارے ممالک ہیں اور دنیا بھر کے جو ممالک ہیں، خود ہمارے جو ملک اور ہمارا پڑوسی ملک ہے، ان کے ساتھ جو کھینچاؤ چلا آتا چلا جا رہا ہے، اس کے پیچھے بھی یہودی دماغ اور اس کی سازش کار فرما ہے کہ دونوں ملکوں کو لڑانا مستقل طور پر
और फिर दोनों मुल्कों को हथियार भी देना, यानी सारे फायदे हासिल करना, और ऊपर से फिर सुलह और समाधान के लिए ठेकेदार बनकर भी खुद ही आना। खैर, तो सियासी एतबार से मदीने में उन लोगों का इस तरह से कबीला था। फिर इकोनॉमिकली ये हाल था कि ये अरब का जो कबीला था औस और खजरज, इनकी आमदनी का जरिया आमतौर से खेती था, और खेडूत और किसानों का क्या हाल होता है कि इनको जब फसल उगानी होती है तो इनको कर्जे की जरूरत पड़ती है, इसलिए कि मार्केट में से जो अनाज और उसके बीज हासिल करने हैं उसके लिए कर्जे की जरूरत पड़ती है, तो कर्जा यहूदी देते थे और वो भी सूद पर देते थे, जितना चाहिए उतना ले जाओ, सूद पर ले जाओ। और फिर ये जो सामान उगाते थे, खजूरें वगैरह, उनको बेचने के लिए भी मार्केट में जाना, और वो मार्केट का कंट्रोल भी यहूदियों के हाथ में था। इस तरह से पूरे मदीने की इकोनॉमी और वहाँ की पॉलिटिक्स इन यहूदियों के हाथ में थी। फिर क्या हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत हुई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से मक्कतुल मुकर्रमा में मेहनत फरमाते रहे, यहाँ तक कि जब आपको हुक्म मिला कि अब आप मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले जाए, तो आप हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए। मदीना मुनव्वरा में आप अलैहिस्सलाम ने जब वहाँ का ये हाल देखा, तो आप अलैहिस्सलाम ने बहुत ज़बरदस्त तदबीर के साथ ऐसी मेहनत की कि जिसके नतीजे में धीरे धीरे करके मार्केट मुसलमानों के हाथ में आया, पूरी पॉलिटिक्स मुसलमानों के हाथ में आ गई, यानी जो पावर यहूदियों का था वो धीरे धीरे करके ख़त्म होता चला गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर से जो यहूदी मार्केट पर कब्जा किए हुए थे और मार्केट को पूरे सूदी सिस्टम के साथ चलाते थे, इस पर आप अलैहिस्सलाम ने ख़ास तौर से मुसलमानों के लिए एक नया मार्केट बनाया। आप चाहते तो थे ही पहले से कि नया मार्केट इस तरह से बन जाए, लेकिन उसके लिए कोई वजह चाहिए थी। तो एक दिन ऐसा हुआ कि मुसलमानों में से एक औरत कुछ सामान लेने के लिए या गालिबन सोना वगैरह का जेवर लेने के लिए यहूदियों के मार्केट में गई, जहाँ के गोल्ड स्मिथ और सुनार ये यहूदी लोग थे। तो पहले पर्दा का हुक्म नहीं आया था, औरतें बगैर पर्दे के जाती थी, लेकिन जब पर्दे का हुक्म आ गया और ये औरत पर्दे के साथ गई, तो उस खबीस यहूदी ने ये कि पहले जो हमें इन औरतों को देखने में मज़ा आता था वो नहीं आ रहा, तो उसने पर्दा उतारने को कहा या इस किस्म की कोई शरारत की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता लगा, तो आप अलैहिस्सलाम ने उसी दिन सहाबा को जोड़कर एक नया मार्केट बनाने की तजवीज़ रखी, और दूसरे दिन सुबह में एक जगह तय कर दी गई कि ये मुसलमानों का मार्केट है। और आप अलैहिस्सलाम ने फजीलतें बयान की कि इस मार्केट में जो तिजारत करेगा, बगैर सूद के तिजारत करेगा, अल्लाह उसके लिए जन्नत में दर्जे बुलंद करेगा। चुनांचे मुसलमानों ने फिर वहाँ आकर तिजारत करना शुरू की, जो कस्टमर्स थे उनको भी फ़ायदा वहाँ मिल रहा था, बगैर सूद के काम हो रहा था, बरकतें नजर आ रही थी, चुनांचे धीरे धीरे मार्केट पूरा कब्जे में आ गया। तो इस तरह से इन लोगों का सियासी जो पॉलिटिकली गलबा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर मदीना मुनव्वरा में आपने जितने अलग अलग कम्युनिटी थी सबसे अलग अलग बैठक की, और सबसे बैठक करके सबके साथ अलग अलग एग्रीमेंट और डील की। यहूदी के तीन कबीले थे, मजहब तीनों का यहूदी, लेकिन कहने को तीन कबीले और तीन कम्युनिटी, तो आपने इन सबको भी साथ नहीं लिया, बल्कि सबको अलग अलग, सबके साथ अलग अलग बैठक की, सबके साथ अलग अलग डील की। उस डील में ज़्यादातर क्या था, ज़्यादातर यही बातें थी जो अमन अमान के लिए, आपस में एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहने के लिए, एक शहर में रहने के लिए जो ज़रूरत पड़ सकती है, भाई हम आपके साथ कोई बुरा नहीं करेंगे, आप हमारे साथ बुरा नहीं करेंगे, बाहर से अगर कोई दुश्मन आकर आप पर हमला करेंगे तो हम आपका डिफेंस करने के लिए आपका साथ देंगे, हमारे ऊपर बाहर से कोई दुश्मन आकर हमला करे तो आप हमारा साथ देंगे, हमारे डिफेंस के लिए आप खड़े रहेंगे, इस तरह से आप पर कोई कुदरती आफत मुसीबत आई तो हम आपका साथ देंगे, हमारे इस तरीके की जो डील होती है आपस में रहने के लिए।
फिर ये कि आपका जो मजहब है आप उस मजहब पर आजादी के साथ अमल कर सकते हैं, हमारा जो मजहब है हम उस पर आजादी के साथ अमल करेंगे, इस तरीके की जो डील। और उस पर फिर अलग अलग सारी कम्युनिटी से अलग अलग बैठकर बातें की, फिर सबके लोगों को जमा करके मिल बैठकर एक बड़ा एग्रीमेंट तैयार किया और एक बड़ा बंधारण बनाया। कहते हैं कि दुनिया का सबसे पहला बंधारण यही है। ये यूरोप के मुल्क जो आज अपनी समझदारी और पूरी दुनिया को ऐसा कि हमने सही समझ दी है इसका ढिंढोरा पीटते हैं, वो लोग उस वक्त उनको कुछ पता तक नहीं चलता था। इनके यहाँ 70वीं सदी में जाने के बाद तो ये तय हुआ है कि औरत भी एक इंसान होती है और उसको इंसान के हक मिलने चाहिए। वहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1500 साल पहले एक पॉलिटिकल अलायंस बनाए सबको और इसके साथ बैठकर एक बंधारण बनाया। और वो बंधारण कोई 54 इसके अंदर कलमें थी जिसके साथ आज भी मौजूद है वो किताबों के अंदर। और जितने बंधारण बनते हैं उनमें उन चीज़ों से ख़ास तौर से फ़ायदा हासिल किया जाता है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाए थे। खैर, तो इस तरीके से उनका जो सियासी और पॉलिटिकली गलबा था वो भी धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा था। इस चीज़ को देखकर यहूद बहुत परेशान हुए, बहुत परेशान हुए। इन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ तरीके से परेशान करना और तकलीफ पहुंचाना चाहा, बहुत सारे प्लान बनाए। आप अलैहिस्सलाम को नऊज़ुबिल्लाह कत्ल करने के भी प्लान बनाए, लेकिन कहते हैं जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। अल्लाह जल्ल शानहु ने आप अलैहिस्सलाम की मुख्तलिफ तरीक़ों से हिफाजत की। आज के यहूदी भी यही चाहते हैं, ये जो पूरा मार्केट सिस्टम है ना वो सूद के साथ चले ताकि मेहनत पूरी दुनिया करे और उसके फायदे सारे यहूदी उठाए। पूरी दुनिया के सोने पर धीरे धीरे कंट्रोल किया जा रहा है और उनका कब्जे में जा रहा है। आज भी जो लोग सूद के खिलाफ आवाज उठाने के लिए खड़े होते हैं उनको इसी तरीके से वो बुरा समझते हैं और उन तकलीफ पहुंचाने की कोशिश करते हैं। एक अखबार में रिपोर्ट आई हुई थी जो इंटरनेशनल लेवल पर अखबार होता है, और फिर उसकी रिपोर्टर चेक करने के लिए यहाँ हमारा पड़ोस मुल्क पाकिस्तान भी गई। पाकिस्तान में एक आलिम है, आलिम दीन है, जिन्होंने पूरी दुनिया को इस्लामिक बैंकिंग बतलाया, इंटरेस्ट फ्री बैंकिंग, इस्लामिक बैंकिंग। और ऐसा बतलाया कि इसमें इस तरीके से फ़ायदे इकोनॉमिकली बतलाए कि बहुत सारे मुल्कों ने इसको एडॉप्ट किया। चुनांचे आज यहाँ इंग्लैंड में इस्लामिक बैंक चल रहा है, अमेरिका में चल रहा है, ऑस्ट्रेलिया में चल रहे हैं, मलेशिया में चल रहा है, जापान में चल रहे हैं, और ये अरब मुल्कों में भी चल रहे हैं, खुद पाकिस्तान में भी चल रहे हैं। तो बहुत सारी जगह पर इस्लामिक बैंकिंग चल रहा है और उसकी वजह से सूदी निज़ाम ख़त्म हो रहा है और पूरा निज़ाम जो सही बिजनेस है जिसको पार्टनरशिप और बिजनेस कह सकते हैं, मुराबहा और मुशारका और मुजारबा और शिरकत जो इस्लामिक इकोनॉमी के जो पिलर्स हैं उस पर पूरी इकोनॉमी डालने की बात हो रही है और इस तरीके से बहुत अच्छी तरीके से काम हो रहा है। इसको देखकर यूरोप की ये दुनिया और यहूदियों की ये दुनिया बहुत घबराए हुए हैं। और उस रिपोर्ट के अंदर ये बतलाया गया था कि इस अकेले आदमी ने जो इस्लामिक बैंकिंग का निज़ाम पूरी दुनिया को बतलाया तो इसकी वजह से कई ट्रिलियन डॉलर सूदी सिस्टम के साथ जो चल रहे थे वो बगैर सूद के चलने लगे मार्केट के अंदर। इसलिए यूरोप के अंदर उस आलिम दीन को जिनका नाम है हजरत मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी दावत बरकातुह, पूरी यूरोप की दुनिया इनको जानती है। कुछ लोगों ने उनको इकोनॉमी का बिन लादेन कहा और इस तरह से जैसे तकलीफ पहुंचाने की कोशिश अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुई, इन पर भी काफ़ी कोशिशें हुई, बल्कि कह लीजिए कि गुज़श्ता महीने इन पर एक जानलेवा हमला हुआ था, उसके पीछे भी धीरे धीरे साजिशों का पर्दा खुल रहा है किसके साथ किसके ताने बाने जुड़े हुए थे। खैर, तो यहूदियों ने जब ये देखा कि पूरी मार्केट इनके हाथ में से चली जा रही है और पॉलिटिक्स इनके हाथ में चली जा रही है, इन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ तरीके से तकलीफ पहुँचाने की कोशिश की। चुनांचे इन्हीं तकलीफों में से एक तकलीफ ये थी कि इन्होंने आप अलैहिस्सलाम पर जादू करवाया। यहूदी पहले से जादू के साथ बहुत जुड़े हुए हैं, इन्होंने हर जमाने में ये बात की हुई है कि जो कब्जा हासिल करना है
तो कोशिश भी करनी है और साजिश जिसको कह सकते हैं कि गलत तरीके से कब्जा हासिल करना, इसमें जादू का सहारा बहुत लिया इन्होंने। आज भी दुनिया के बड़े से बड़े जादूगर यहूदी है, बड़े से बड़े जादूगर, इनकी एक तंजीम है फ्री मेसन, और ये तंजीम इसी के साथ जुड़ी हुई है, मुल्कों के अंदर अपने आदमी रखे हुए हैं, और बड़े ओहदे पर नहीं, प्रेसिडेंट और ये के प्रधानमंत्री के ओहदे पर नहीं, बल्कि नीचे के किसी ओहदों में रखकर जो आपस में इनके लिंक के साथ सारी दुनिया के अंदर जहां जहां उनका कब्जा है वहां ऐसे आदमी बिठाए हुए हैं जो आपस में अपने लिंक के साथ जुड़े हुए हैं। और फ्रीमेसन के तहत वो दिन भर में तो अच्छे नागरिक बनकर देश की वफादारी के काम करते हैं, लेकिन रात में वही जादू के जरिए से पूरी दुनिया को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। इस पर बहुत सारे लेख भी लिखे जा चुके हैं और इंटरनेट पर भी उसके मवाद मौजूद है। खैर, तो यहूदियों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू करवाया। जादू कैसे करवाया कि एक आदमी था जो बड़ा जादूगर कहा जाता था, वो भी यहूदी था, लबीद बिन आसम। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को मुकम्मल तौर पर इनका कब्जा खत्म हो गया, तो सन हिजरी 7 में, जबकि खैबर में से भी उनको निकाला गया उनकी शरारतों की वजह से, तो उसके बाद यहूदियों का एक ग्रुप लबीद बिन आसम के पास आया और उन्होंने उसको किसी तरीके से तैयार किया कि हमें इस आदमी पर जादू करवाना है। तो उसने कहा कि उसके लिए मुझे इस आदमी की कुछ चीजें जैसे बाल वगैरह चाहिए। आमतौर से जादू जो है ना आदमी की किसी चीज पर ही होता है, आदमी की खाल है, बाल है, या उसके इस्तेमाल की भी चीज है, उसके कपड़े हैं, उसकी कंघी है, ऐसी चीजों पर ही होता है जादू। खैर, तो इन्होंने उस जादूगर ने कहा कि मुझे इस आदमी की कुछ चीजें चाहिए। तो एक दूसरा यहूदी लड़का जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आता, छोटा लड़का था वो, और आप अलैहिस्सलाम आप देखे, हालांकि इन यहूदियों ने इन 7 सालों में खूब कोशिश की थी तकलीफ पहुंचाने की, मारने तक के प्लान बनाए हुए थे जो फेल हो गए, इसके बावजूद भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुले तौर पर उनके साथ दुश्मनी कभी नहीं की। बल्कि एक लड़का जो यहूदियों का था, आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में आना चाहता था, तो आप अलैहिस्सलाम उसके खिदमत में रखते थे, वो आपकी कंघी करता था, कभी कभी आपके पैर भी दबाता था, और इतना नहीं अल्लाह के रसूल सासम उसके साथ अच्छा सलूक भी करते थे। हालांकि आपको पता था यहूदी लड़का है, लेकिन इस लड़के का क्या कसूर, वो खिदमत करना चाहता है, आप अलैहिस्सलाम करवाते थे उससे खिदमत, उसके साथ सलूक भी फरमाते थे, यहाँ तक के किताबों में लिखा हुआ अबू दाऊद शरीफ की रिवायत में है कि ये लड़का 4 दिन तक नहीं आया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा लोगों से, भाई ये लड़का क्यों नहीं आ रहा, तो बतलाया गया कि वो बीमार है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कुछ साथियों को लेकर उसके घर इयादत के लिए तशरीफ ले गए, हालांकि यहूदी लड़का था, आप अलैहिस्सलाम उसकी इयादत के लिए तशरीफ ले गए, और जब देखा वहां जाकर के ये तो बहुत बुरी हाल में है, यहाँ तक ऐसा कह लो कि उसकी जान जाने की तैयारी में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक़्त उसके सामने इस्लाम पेश किया कि मैं ये जो मैं दीन लेकर आया हूँ तो उसको कबूल कर ले, उसके सामने इस्लाम पेश किया। तो उसका बाप बैठा हुआ था वहां पर, लड़के ने सोते सोते ही अपने बाप की तरफ देखा, जैसे मशवरा लेने के लिए देखते हैं इस तरीके से कि अब्बा क्या करूँ। तो उसका बाप जो यहूदी था, दुश्मनी करता था, लेकिन उसके बावजूद वो अंदर से तो जानता था कि ये आदमी सच्चा दीन लेकर आया है, तो बाप ने अपने जाने वाले बेटे से जो दुनिया से जा रहा है उसको मशवरा दिया, अतिया अबुल कासिम, अबुल कासिम जो कहते हैं उसकी बात मान ले। चुनांचे अबू दाऊद शरीफ की रिवायत में है कि इस लड़के ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया, कलमा पढ़ा, उसकी जान निकल गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनकज़हु बी मिनन्नार, कि तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने इस लड़के को मेरे जरिए से जहन्नम से बचाया। तो ऐसा एक यहूदी लड़का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया करता था, तो इस जादूगर ने और यहूदियों ने मिलकर उसको किसी तरह से बहलाया फुसलाया, और उसके जरिए से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इस्तेमाल का कंघा था वो कंघा मंगाया और कुछ बाल मंगाए, फिर उस पर उसने जादू किया। जादू कैसे किया कि उसने
वो जो तीर की कमान होती है उस कमान को भी लिया, और कुछ रिवायतों में है कि उसने ऐसा कपड़े के जरिए से पुतला बनाया और उस पुतले पर 11 गिरहे लगाई, गांठ जिसको हम कहते हैं गुजराती में, और उस गिरा पर उसने सुइयां भी लगाई, और फिर वो पूरा जादू का बनाकर खजूर का कवर होता है, खजूर का शगोफा जिसको बोलते हैं, उसके अंदर वो रखा, और फिर वो एक कुआं था बनू जर्रीक का या मीरे अरवान जिस कुएं का नाम था, उस कुएं के अंदर एक पत्थर के नीचे उसको दबा दिया, और फिर जादू के अंदर जो होता है शिरकिया बोल बोलने पड़ते हैं। जादू के अंदर क्या होता है कि शिरकिया और कुफरिया बोल बोलो और ऐसी हरकतें करो जिसकी वजह से शैतान खुश हो जाए, शैतान खुश हो जाए फिर आप शैतान को जो कहोगे वो काम करेगा आपका। इसलिए जादू करने वाले लोग इतनी खतरनाक बुरी हरकतें करते हैं कि ऐसा कोई इंसान सोच भी नहीं सकता। जैसे जादूगर लोग छोटे छोटे बच्चों को किडनैप करवा कर उनको कत्ल करते हैं और उनके खून के जरिए से देवी और देवताओं पर खून चढ़ाते हैं ताकि शैतान बहुत खुश हो जाए। पलीदी और नापाकी खाते हैं, कुरान करीम पर पेशाब करते हैं, कुरान करीम को जलाते तक है, उसकी राख के जरिए से जादू करते हैं ताकि शैतान खुश हो जाए और फिर शैतान को जो कहे वो करने तैयार हो जाए। शैतान भी चाहता यही है कि भाई इस तरीके से जुल्म और गुमराहियां दुनिया में फैले, उसको जो अल्लाह ने थोड़ा बहुत इख्तियार दे रखा है उस इख्तियार के जरिए से फिर वो आदमियों को सताने लग जाता है जादूगर के कहने पर। खैर तो उसने भी ऐसा ही किया और इस तरीके से जादू किया। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस जादू का असर भी हुआ, जादू का असर हुआ, और जादू का असर होना सही बात है, कोई गलत बात नहीं है कि जादू है और जादू का असर होता है, लेकिन है हराम। जादू के मुतालिक इस्लाम का यही हुक्म है, बुखारी शरीफ में भी रिवायत है और किताबों में भी मौजूद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 हलाक करने वाली चीज़ों से बचो, उसमें माँ बाप की नाफरमानी और जुल्म है, शिर्क है, और उसमें एक चीज़ जादू है कि जादू करने से और करवाने से बचो। इसलिए कि कबीरा गुनाहों में भी इंतहाई कबीरा गुनाह है। खैर तो जादू का असर होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी हुआ, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी और नबी में भी नबियों के सरदार, आपकी रूहानियत और आपके दिल का हाल सबसे ऊंचा, तो आप पर जादू का असर जितना होना चाहिए उतना नहीं हुआ। कितना हुआ कि आप अलैहिस्सलाम जो फैमिली लाइफ थी उसके अंदर कुछ चीजें भूल जाते थे। रिवायतों में मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजाना की आदत शरीफा थी कि आप अलैहिस्सलाम रोजाना शाम को असर के बाद सब बीवियों के घर जाते थे, आपकी जितनी बीवियां थी सबके घर असर के बाद जाते थे, और बारी आपकी एक बीवी क्या होती थी, रात के कयाम करने की बारी एक एक बीवियों के घर होती थी। तो आप अलैहिस्सलाम को फैमिली लाइफ के अंदर थोड़ा सा भूल जाने लग गया, सिर्फ फैमिली लाइफ में। ये भी रिवायतों में मौजूद है कि आप अलैहिस्सलाम की जो एक पैगंबर और एक नबी होने के एतबार से जो उम्मत को पैगाम पहुंचाने की जो ड्यूटी होती है, पैगंबराना जिम्मेदारी जो होती है, उसमें जरा भी फर्क नहीं आया, जादू का असर उसमें हुआ भी नहीं और हो भी नहीं सकता। जो असर हुआ वो फैमिली लाइफ पर हुआ कि फैमिली लाइफ में कुछ चीजें आप भूल जाने लगे। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी घर नहीं आया होते थे और फिर भी उनको ऐसा कि घर जाके आया हूँ मैं, ऐसा भूल जाते थे। तो और थोड़ा कमजोरी भी आ गई। आप अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया जो रिवायतों में मौजूद है कि आप अपने आप को बंधा बंधा महसूस करते थे, जैसे मुझे किसी ने बांध दिया है। 6 महीने तक ऐसी तकलीफ रही, लेकिन इस तकलीफ के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएं मांगते थे। रिवायतों में कि दुआ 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 3 मरतबा दुआ का लफ्ज है, यानी बहुत दुआएं मांगते थे कि अल्लाह इस तकलीफ से आप मुझे निजात दे दीजिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होकर भी अपनी तकलीफों के लिए अल्लाह के सामने इतनी दुआएं करते हैं, और हम क्या करते हैं, दुआ मांगने तैयार ही नहीं है। हम कहते हैं कि हम अपने एतबार से कूट लेंगे और हो गया तो ठीक है, नहीं तो हाथ अंदर कर देंगे। तो यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकलीफ के लिए खूब दुआएं मांग रहे हैं, खूब इंतहाई दुआएं। तो एक दिन बहुत दुआएं मांगी आप अलैहिस्सलाम ने, दुआ मांगने के बाद आप लेटे तो आपने ख्वाब देखा। ख्वाब में क्या देखते हैं कि दो आदमी आपके पास आए,
आप सोए हुए हैं, एक आदमी आपके सरहाने बैठ गया, एक आपके पैर की तरफ बैठ गया, दोनों बैठकर बातें कर रहे हैं और आप अलैहिस्सलाम गोया के ख्वाब में सुन रहे हैं। क्या बातें कर रहे हैं? पहला दूसरे से कह रहा है, इस आदमी को क्या हुआ है, ये क्यों तकलीफ में है? दूसरा कहता है, इस पर जादू हुआ है। बोले, जादू हुआ है, किसने किया है? बोले, लबीद बिन आसम ने किया है। अच्छा, किस चीज पर जादू किया है? मेरा है कि कुछ बाल और कंघी ले गई थी और कमान पर गिरे लगाई गई, पुतला बनाकर गिरे लगाई गई और फिर उस पर कुफरिया कलमात पड़े गए और उसको खजूर के शिगोफे में बंद करके कुएं में डाल दिया गया। बोले, कौन से कुएं में? कबीर अरमान में डाला गया है। अच्छा, तो इसका इलाज क्या है? कि वहां से निकालो, गिरे खोलो। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ख्वाब में से बेदार हुए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आयशा, मैं जो कहता था ना मैं तकलीफ में हूँ, अल्लाह से मैं जिसकी दुआएं करता था, अल्लाह ने मुझे उसका हल बतला दिया है। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को, हजरत तलहा रजी अल्लाह अन्हु को, हजरत जुबैर रजी अल्लाह अन्हु को इनको बुलाया और इनको भेजा और फिर आप खुद भी पीछे पीछे तशरीफ ले गए। वहां जाकर उस कुएं का जो थोड़ा सा पानी था वो पानी निकाला गया, अंदर पत्थर था वो पत्थर उठाया तो वही चीजें जो आपने ख्वाब में बतलाई गई थी वो सेम की सेम वही चीजें निकली। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बाहर निकलवाया, अब गिरे खोलनी थी, इस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम ये दो सूरतें लेकर तशरीफ लाए कि भाई ये दो सूरतें अल्लाह जल्ले शानुहु ने भेजी है, ये 11 गिरे लगी हुई है और इन दो सूरतों की आयतों भी 11 है कि एक एक आयत पढ़ते जाओ, एक एक गिरा खोलते जाओ। चुनांचे आप अलैहिस्सलाम एक एक आयत पढ़ते गए, एक एक गिरा और उस पर लगी हुई सुई खोलते गए और इस तरीके से 11 गिरे पूरी हुई और आप अलैहिस्सलाम को बिल्कुल राहत और शिफा मिल गई। पूरी वो कैफियत जिसकी वजह से आप परेशान थे चली गई। साहबा को जब पता चला, साहबा ने चाहा कि इस आदमी को खत्म कर दे जिसने जादू करवाया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना किया कि इसको कोई तकलीफ ना पहुंचाओ, इसलिए कि मैं जिस तकलीफ में मुबतला था अल्लाह ने मुझे शिफा दे दी, अब उसको क्या तकलीफ पहुंचाना। इस तरीके से आपने अपनी करम और रहम का सबूत देते हुए उसको जाने दिया। खैर, तो ये इस सूरत के नाजिल होने का बैकग्राउंड था कि किस तनाजुर में ये सूरत नाजिल हुई, अब इस सूरत में क्या पैगाम छुपे हुए हैं, बड़े फायदे की चीजें और बड़े पैगाम छुपे हुए हैं कि हमें अपनी जिंदगी में कैसे एहतियात रखने चाहिए, हम किस तरीके से बेएहतियात वाली जिंदगी जीते हैं जिसकी वजह से हम खुद ही परेशान होते हैं। तो ऐसे कुछ एहतियातात, कुछ दुआएं और कुछ प्रोटेक्शन की चीजें इन दो सूरतों में बतलाई गई है। अल्लाह जल्ला शानहू ने चाहा इंशाल्लाह उसको अगले दर्स में बयान किया जाएगा ताकि इस सूरत के हम फवाइद भी हासिल कर सकें। लेकिन अगला दर्स इसी तरीके से जुमेरात को होगा, इस जुमेरात को नहीं, उसके बाद जो अगली जुमेरात होगी उसके अंदर इंशाल्लाह अगला दर्स होगा। अल्लाह जल्ला शानहू हमें सही समझ और अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभानअल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता।